बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। एवरीवन, कैसे हैं आप? मैं उम्मीद करती हूँ कि अल्लाह ताला के फजल व करम से आप सब ठीक होंगे और अल्लाह ताला हमेशा आपको अपने ईमान में रखे, आप खुश रहें हमेशा। और मैं भी अल्लाह ताला के फजल व करम से बिल्कुल ठीक ठाक हूँ। तो आज हाज़िर हूँ आपके साथ फिर। तो आज हम बनाएंगे चिकन पालक। तो आइए मेरे साथ मिलके बनाते हैं चिकन पालक। तो सारी जो मैं पिछले 2 दिन जो है मैं वीडियो नहीं बना सकी, तो उसके लिए जो है सारी आपसे मुलाकात नहीं हुई। तो आज जो है हम बनाते हैं मिलके जी, क्या है कि चिकन पालक। तो आ जाए मेरे साथ। ओके दे, चिकन पालक बनाने के लिए जी मैंने ऑयल जो इधर रख लिया, और ये जो है 1.5 मीडियम साइज अनियन है, और ये जो है 1 मीडियम साइज गार्लिक भी जो है मैंने लिया है फुल। और ये जो है ये है चिकन, और ये है पालक वॉश करके रखी हुई है सारी चीज़ें। ये 2 टमाटो, ये है जी धनिया, और 2 फ्रेश चिली। तो अभी जो है हम पहले सबसे पहले जो है ये गार्लिक अनियन डालेंगे। ओके जी, ये जो है ऑयल गर्म हो गया, इसे डालते हैं अनियन गार्लिक। ओके, तो ये जो गार्लिक अनियन जो है इसको मैंने थोड़ा थोड़ा गोल्डन ब्राउन कर लिया। तो अब इसमें डाल देते हैं चिकन। अब चिकन को जो है भून लेते हैं इसमें अच्छी तरह से। अब ये देखिए जी, चिकन जो है इसको मैंने अच्छी तरह से भून लिया। तो अब हम इसमें डाल देते हैं ये टमाटो और फ्रेश चिली। अब इसको जो है भूनेंगे जब तक टमाटो जो है ये गल जाए। तो फिर जो है इसमें डालेंगे मसाले। अब देखिए जी, टमाटर जो है ये भी बिल्कुल गल चुके हैं। और अब इसमें डाल देते हैं थोड़ा सा योगर्ट। टू टेबल स्पून डाल दिया है मैंने इसमें योगर्ट। इसमें पानी नहीं डालूंगी मैं बिल्कुल भी, ओनली भुना हुआ बनाऊंगी इसी तरह। पहले मैंने इसको जो है गार्लिक के अनियन के साथ चिकन को भून लिया था, फिर टमाटर डाल के भून दिया था। तो चिकन जो है ये गल चुका है और नीरली ये जो है पका हुआ है। और फिर जो है ये डालूंगी पालक। तो बाकी का जो है पालक के साथ जो है गल जाएगा।
और इसी तरह भुना हुआ बनेगा। इसमें पानी बिल्कुल भी मैं नहीं डाल रही हूँ। ओके देन अब इसमें डाल देते हैं मसाले जी। ये है साल्ट 1 टीस्पून, ये हाफ टी स्पून क्रश चिली, 1 टीस्पून जो है ये चिली पाउडर, 1 टीस्पून कश्मीरी चिली पाउडर, 2 टीस्पून मिक्स मसाला और हाफ टी स्पून हल्दी, टर्मरिक पाउडर। ये जी सारे मसाले इसमें डाल दिए मैंने। तो अब जो है थोड़ा सा और इसको मिक्स करके भून के तो फिर इसमें डालेंगे पालक। ये जो है ये है धनिया, ये भी डाल देते हैं इसमें। थोड़ा सा रखेंगे इसके ऊपर। गार्निश क्या करनी है ये सारा ही डाल देती हूँ, क्योंकि पालक है इसके अंदर तो ये तो नज़र ही नहीं आएगा, इसलिए पहले ही डाल देती हूँ। और अब जो है इसमें डाल देते हैं पालक। ओके चलो अब जो है इसको पालक डाल के थोड़ा सा मैंने इसको जो है भून लिया, मिक्स कर लिया। तो अब जो है इसको थोड़ी देर कवर करेंगे लो फ्लेम करके। तो फिर जो है 5 मिनट के बाद मैं आपसे मिलती हूँ। देखिए कि जो हमारा चिकन है बिल्कुल रेडी हो चुका है। अब इसको करती हूँ डिश आउट, तो आपको दिखाती हूँ फाइनल लुक। ये है जी फाइनल लुक हमारा भुना हुआ चिकन पालक। I hope you like it. If you like it, please subscribe my channel, like and share. Thank you very much. I will see you with the next video. For now is Allah Hafiz. Bye bye.